आज के इस वीडियो में बात करेंगे कारपलक सहायक नवादा डिस्ट्रिक्ट के बारे में, जो भी एक नोटिस आई हुई है। तो क्या नोटिस, चलिए आप लोग को बता देते हैं, तो आप लोग अच्छे से समझिएगा। यहाँ पे दोस्तों बताया जा रहा है कि आप लोग का जो एग्ज़ाम हुआ था टाइपिंग टेस्ट का 3/12/2018 और 4/12/2018, उस टाइम जो दोस्तों कुछ कुछ जो स्टूडेंट क्या किए थे, जो अपना काउंसलिंग आप लोग का होना था पहले, उसके बाद आप लोग का टाइपिंग टेस्ट होना था। तो काउंसलिंग के समय जो है, जो लोग अपना जो प्रमाण पत्र जो डॉक्यूमेंट्स नहीं ले गए हैं, उन लोग को जो है यहाँ पे एग्ज़ाम नहीं हुआ। तो उन लोग को एक अवसर दिया जा रहा है, जो कि आप लोग देख पाएंगे यहाँ पे 11/12/2018 को आप लोग का जो सुबह 8 बजे आप लोग का फिर से जो टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जा रहा है। तो फिर जो आप लोग अपना जो मैट्रिक का जो है मार्कशीट वाला जो आप लोग डॉक्यूमेंट्स ले लीजिएगा, और आपका आधार कार्ड और आपका जो है जो अभी आप लोगों ने प्रिंट आउट किए हैं एप्लीकेशन आईडी वाला फॉर्म, तो वो ले लीजिएगा। और दोस्तों आप लोग के पास जो अगर जाति आय निवास है तो फिर वो भी ले लीजिएगा। और साथ में जिन लोग का हैंडीकेप जो लोग हैंडीकेप कैटेगरी से आते हैं, उन लोग का हैंडीकेप सर्टिफिकेट लेना है। ठीक है, इतना लेके आप लोग को जो है 11/12/2018 को सुबह 8 बजे चले जाना जिला संग्रहालय नवादा में। और मैं आप लोग को बताना चाहूँगा 6/12 और 7/12 और जो 9/12 का आप लोग का टाइपिंग टेस्ट होगा। अगर उस टाइम भी अगर आप लोग का ऐसे छूट जाता है, तो फिर आप लोग जो है 11 तारीख को जाके फिर से एक बार दे पाएंगे। तो आप लोग का जो अंतिम अवसर दिया जा रहा है। तो दोस्तों जिन लोग का जो छूट गया है, वो लोग अगर इस वीडियो को देख रहे हैं, तो प्लीज़ आप लोग जो है यहाँ पे तैयार रहे 11 तारीख को। बस इस वीडियो के माध्यम से आप लोग को इतना ही न्यूज़ देना था। एक बार जो आप लोग इस वीडियो को अच्छे से पढ़ लीजिए, हमने आपको डायरेक्ट जो यहाँ पे जो शॉर्टकट तरीके से बता दिए। तो आशा करता हूँ आप लोग समझ गए होंगे। समझ गए तो एक लाइक ज़रूर कीजिए, और आपके मन में कोई भी सवाल तो कमेंट कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द, तब तक के लिए बाय।